छोड़ो एकदम ढीला। रिलैक्स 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 बस एक एकदम ढीला छोड़ दो एकदम। अंदर की तरफ जैसे हड्डी मिली हुई है आपकी, तो वो बात करने के लिए यहाँ से दूर करने के लिए बस एक ही घुटना है ना, दबाओ जोर से दबाओ जोर से घुटना, बस रिलैक्स ढीला छोड़ दो दबाओ, शाबाश वापस दबाओ, यस वापस ढीला छोड़ दो। ये पूरा मिलता नहीं है, ये मिलता नहीं है ना पूरा, बस ढीला छोड़, मिलाते ही करते, बस थोड़ा मिलाने की कोशिश की है मैंने, मिलाने की कोशिश, बस रिलैक्स ढीला छोड़ो बस। ये पैर को ये रखो अंदर, रोक के रखो। थोड़ा बहुत लगता है 20%, थोड़ा बहुत कितना थोड़ा लगता है, वैसे सीढ़ियाँ चढ़ने में दर्द होता है, थोड़ा थोड़ा नहीं होता, धीरे धीरे चढ़ते कोशिश करते। पहले बहुत पकड़ा गया था, वो थोड़ा कम हो गया यहाँ से, ये पूरा बुढ़ाटी थी, यहाँ से दुखता है मेरे को ये। अब कैसा लगता है? कम है? कम है अभी तो, करती हूँ एक्सरसाइज 2-3 बार।